देखो ये सूरज का निकलना, ये गिरता हुआ झरना और ये ठंडी हवा बस दिल को सुकून दे रही है। कैमरा हाथ में, पर आज मैं सिर्फ तस्वीरें नहीं, अपनी यादें कैप्चर कर रहा हूँ। कभी कभी जिंदगी में रुकना जरूरी होता है, तभी समझ आता है कि असली खुशी शहर में नहीं, इस सुकून में है। शहर की भीड़ में शोर बहुत था, लेकिन यहाँ पहाड़ों में आके मुझे अपनी ही आवाज सुनाई देने लगी। सच बोलूं, शहर छोड़कर यहाँ आना मेरी जिंदगी का बेस्ट डिसीजन था। अगर आपको भी ट्रैवल और नेचर पसंद है तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। पीछे कैमरा से झील और पहाड़ों की फोटो खींचते हुए।